नूराबाद की सल्तनत में जब सुबह होती थी तो सूरज की पहली किरण महल की सबसे ऊंची खिड़की से अंदर आती और शहजादी नूर के चेहरे पर पड़ती। वो मुस्कुराती और उसकी मुस्कुराहट से कमरे में एक नरमी सी रोशनी फैल जाती। महल के खादिम कहते थे कि नूर जब हंसती है तो परिंदे ज्यादा खुशी से चहचहाने लगते हैं और बाग के फूल अपना सर सूरज की तरफ थोड़ा और उठा लेते हैं। बादशाह फरियाद अपनी बेटी से बेपनाह मोहब्बत करता था। उसने कई जंगें लड़ीं, लेकिन कभी किसी दुश्मन से इतनी सख्ती से नहीं डरा जितना अपनी बेटी के आंसू से डरता था। नूर उसकी दुनिया थी और उसकी हंसी सल्तनत की खुशी। नूराबाद में हर तरफ अमन था। बाजारों में रंग, खुशबू और कहकहे घुले हुए थे। लोग कहते थे कि जब नूर हंसती है तो जमीन खुद को हल्का महसूस करती है, मगर किसी को मालूम ना था कि इसी हंसी में एक जादू छुपा है, एक ऐसा जादू जिसे अगर कोई चुरा ले तो पूरा नूराबाद अंधेरे में डूब जाए। महल के पिछले हिस्से में एक पुराना दरख्त था, सैकड़ों साल पुराना। लोग इसे खामोश दरख्त कहते थे। कहते हैं कि इस दरख्त के नीचे एक जमाने में एक जादूगर रहा करता था। उसका नाम फारिन था। फारिन कभी रोशनी का मुहाफिज था, मगर वक्त के साथ उसके दिल में हसद भर गया। उसने चाहा कि दुनिया सिर्फ उसके बनाए हुए कानून के मुताबिक चले। जब लोगों ने उसे रोका तो वो जंगलों में चला गया और अंधेरों से दोस्ती कर ली। सालों बाद जब नूर पैदा हुई, फारिन ने महसूस किया कि इस लड़की की हंसी में वो रोशनी है जिससे वो महरूम हो चुका है। वो रोशनी जो कभी उसके अपने दिल में थी मगर अब बुझ चुकी थी। उसने फैसला किया कि वो इस रोशनी को अपने काबू में करेगा, चाहे पूरा नूराबाद क्यों न जल जाए। एक रात जब आसमान पर बादल घने थे और महल की मशलें मध्यम हो रही थीं, नूर ने अपने कमरे की खिड़की से बाहर देखा। उसे लगा जैसे बाग के किनारे पर कोई साया सा हरकत कर रहा हो। वो डरी नहीं, क्योंकि नूर के दिल में खौफ से ज्यादा तजस्सुस था। कौन है वहाँ? उसने आहिस्ता से पुकारा। जवाब में सिर्फ हवा की सांस सुनाई दी, जैसे दरख्त खुद कुछ कहना चाहता हो। अगले दिन महल के बाग में नूर को एक नन्हा सा परिंदा जख्मी हालत में मिला। वो घबरा गई और उसे अपने हाथों में उठा लिया। तुम ठीक हो जाओगे, मैं तुम्हें कुछ खाने को दूंगी। जैसे ही उसके होंठों से मुस्कुराहट निकली, परिंदे के परों से रोशनी झलकी। वो लम्हे भर में ठीक हो गया। नूर हैरान हुई मगर खुश भी। उसे एहसास नहीं था कि ये उसकी हंसी का जादू था जो हर जख्म भर देता था। महल के खादिमा बूढ़ी अम्मा नसरीन ये मंजर देख रही थीं। उसने नूर के कंधे पर हाथ रखा और धीरे से कहा, बेटी, तुम्हारी हंसी में वही रोशनी है जो कभी फारिन के दिल में थी। याद रखना, रोशनी सबसे बड़ा तोहफा है, लेकिन अगर अंधेरा जाग जाए तो यही रोशनी सबसे खतरनाक चीज बन सकती है। नूर ने बात को हंसी में उड़ा दिया, मगर फारिन दूर पहाड़ों में अपने जादुई शीशे से ये सब देख रहा था। हंसी में रोशनी, हाँ, अगर मैं ये रोशनी कैद कर लूं तो कोई मुझे रोक नहीं पाएगा। इसी रात फारिन ने आसमान की समत अपने काले जादू का दायरा बनाया। बादल घूमने लगे, दरख्तों की जड़ें जमीन से निकलने लगीं और महल के नीचे के पत्थर कांपने लगे। नूर अपने कमरे में थी जब उसने महसूस किया कि हवा रुक गई है। उसने बाहर देखा तो आसमान के बीच एक स्याह रोशनी का गोला उभर रहा था। ये क्या है? नूर ने घबरा कर कहा। दरवाजे पर बादशाह फरियाद आया। बेटी, महल के ऊपर कोई जादुई आंधी है, हमें नीचे वाले कमरे में चलना होगा। लेकिन नूर रुक गई। अब्बा, अगर ये जादू है तो शायद कोई इसे काबू करना चाहता है। हमें भागना नहीं चाहिए, समझना चाहिए कि ये हो क्यों रहा है। फरियाद ने उसकी आंखों में देखा, वो आंखें जो रोशनी से भरी थीं। तुम्हारे अंदर तुम्हारी माँ की हिम्मत है नूर, मगर याद रखो, जादू से खेलना आग से खेलने जैसा है। इस लम्हे फारिन की आवाज आसमान से गूंजी, नूराबाद की रोशनी, अपनी हंसी मुझे दे दो, वरना तुम्हारा कहकहा हमेशा के लिए खामोश हो जाएगा। नूर ने खिड़की से बाहर झांका। एक लम्हे के लिए वो अंधेरे के बीच एक धुंधला सा चेहरा देख सकती थी, फारिन का। तुम अपनी रोशनी खुद क्यों नहीं बनाते जादूगर? उसने बुलंद आवाज में कहा। फारिन हंसा, क्योंकि अब वो रोशनी तुम्हारे अंदर है और मैं इसे हासिल किए बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता।
बादलों के बीच से एक तेज झमाका हुआ। एक लम्हे के लिए नूर की मुस्कुराहट मांद पड़ी और इसी लम्हे रोशनी जैसे गायब हो गई। महल के चिराग बुझ गए, बाग के फूल झुक गए, परिंदे चुप हो गए। फरियाद ने अपनी बेटी को सीने से लगा लिया। क्या हुआ मेरे नूर? नूर की आवाज कांप रही थी। अब्बा, मेरी हंसी कहाँ चली गई? इसी रात नूराबाद पर अंधेरा छा गया। दिन भी शाम की तरह दिखने लगे। लोगों ने कहना शुरू किया कि सूरज अब इस सल्तनत पर नहीं उगता। नूर खामोश हो गई। उसकी आंखों में उदासी थी, मगर दिल में एक आग, अपनी रोशनी वापस लाने की। एक दिन वो महल की छत पर खड़ी थी, जब हवा ने उसके बालों को छुआ, जैसे कोई पैगाम दे रही हो। उसने सुना, हवा में एक मध्यम सी सरगोशी थी। अगर तुम ख्वाबों के दरिया को ढूंढ लो तो अपनी हंसी वापस पालोगी। नूर ने नीचे देखा। महल के नीचे फैला हुआ जंगल उसे बुला रहा था। शायद ये मेरी माँ की निशानी है या फारिन के जादू का जवाब। उस रात उसने फैसला कर लिया, वो अकेली निकलेगी, अपनी रोशनी की तलाश में। उसने एक छोटा सा थैला बांधा, अम्मा नसरीन के माथे को चूमा और आसमान की तरफ देखा। मैं वापस आऊंगी जब हंसी वापस ले आऊंगी। और यूं शहजादी नूर, नूराबाद की सबसे प्यारी हंसी, खामोशी में कदम रखकर अंधेरे की तरफ रवाना हो गई। रात गहरी थी, मगर चांद की रोशनी बादलों के पीछे से झांक रही थी। शहजादी नूर ने अपनी चादर मजबूती से लपेटी और नूराबाद के महल की सरहद पार कर ली। उसके कदमों के नीचे नरम घास थी और हवा में हल्की सी नमी, जैसे कोई पुराना राज जाग रहा हो। नूर ने पीछे मुड़कर आखिरी बार अपने महल को देखा। खिड़कियों में अंधेरा था, चिराग बुझे हुए और हवा जैसे रुक सी गई थी। उसने दिल में कहा, मैं तुम सब के लिए लौटूंगी, रोशनी के साथ। वो जंगल की तरफ बढ़ने लगी। दरख्त ऊंचे और खामोश थे, जैसे सदियों से किसी की राह देख रहे हों। कभी कभी कोई पत्ता गिरता तो आवाज यूं लगती जैसे कोई सरगोशी कर रहा हो, वापस चली जाओ, ये रास्ता तुम्हारे लिए नहीं। लेकिन नूर रुकी नहीं। उसने बचपन में सुना था कि ख्वाबों का दरिया इन्हीं जंगलों के पार बहता है, जहां दरख्त बातें करते हैं और हवा में यादें तैरती हैं। कुछ देर बाद वो एक खुले मैदान में पहुंची। चांदनी फैल रही थी। दरमियान में एक पत्थर का मुजस्समा था, आधा इंसान आधा दरख्त। नूर करीब गई। मुजस्समे की आंखों से हल्की सी नीली रोशनी झलक रही थी। क्या तुम मुझे देख सकते हो? नूर ने पूछा। एक लम्हे के लिए हवा थमी, फिर मुजस्समे के लब हिले। तुम रोशनी की वारिस हो, तुम्हारे कदम इस जमीन पर नहीं, ख्वाबों में पड़े हैं। नूर ने हैरत से पूछा, क्या तुम मुझे ख्वाबों के दरिया तक पहुंचा सकते हो? मुजस्समा मुस्कुराया। हर वो शख्स जो अपनी रोशनी खो दे, उसे ख्वाबों का दरिया खुद बुलाता है। तुम बस अपना दिल खोल दो। नूर ने आंखें बंद कीं। अचानक जमीन जैसे बहने लगी। हवा का रंग बदल गया। दरख्तों के पत्ते नीले पड़ गए और उसके कदमों तले पानी सा बहने लगा। उसने आंखें खोलीं। वो अब किसी और मकाम पर थी। सामने एक दरिया बह रहा था, चमकता हुआ, मगर उसका पानी आम नहीं था। उसमें रोशनी तैर रही थी, जैसे हर बूंद में कोई याद छुपी हो। दरिया के किनारे अजीब फूल खिले थे, जिनकी पत्तियों से सरगोशियां निकलती थीं। यही है ख्वाबों का दरिया, नूर ने हैरत से कहा। फिर एक नर्म आवाज गूंजी, और मैं हूँ इस दरिया की रानी, रूहे सब्ज। नूर ने मुड़कर देखा। सामने एक औरत खड़ी थी, जिसके बाल दरख्तों की शाखों की तरह बह रहे थे और जिस्म से हल्की सब्ज रोशनी निकल रही थी। उसकी आंखों में सुकून था, जैसे सदियों का इल्म छुपा हो। शहजादी नूर, रूहे सब्ज ने नरमी से कहा, मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी। नूर ने अदब से सर झुकाया। अगर आप जानती हैं कि मैं कौन हूँ, तो ये भी जानती होंगी कि मेरी हंसी कहाँ गई। रूहे सब्ज ने दरिया की तरफ देखा। तुम्हारी हंसी चोरी नहीं हुई नूर, उसे कैद किया गया है, तुम्हारे ही खौफ में। जादूगर फारिन ने सिर्फ तुम्हारे दिल का दरवाजा बंद किया है। जब दिल खौफ से भर जाए तो रोशनी खुद को छुपा लेती है। नूर खामोश हो गई।
तो क्या मैं अपनी रोशनी वापस नहीं पा सकती? रूह सब्ज मुस्कुराई, पा सकती हो, मगर उसके लिए तुम्हें अपने ख्वाबों में उतरना होगा, वहाँ जहाँ तुम खुद से भी नहीं मिलते। ख्वाबों के दरिया में हर शख्स अपनी हकीकत देखता है। तुम्हें अपने दिल की सबसे गहरी याद तलाश करनी होगी। कौन सी याद? नूर ने पूछा। रूह सब्ज ने हाथ उठाया। दरिया की लहरें बुलंद हुईं और उनमें एक मंजर उभरा, नूर की माँ की मुस्कुराहट। ये याद तुम्हारे दिल के सबसे गहरे हिस्से में है। तुम्हारी माँ रोशनी की मुहाफिज थी और तुम उसका तसलसल। तुम्हारी हंसी सिर्फ तुम्हारी नहीं, तुम्हारे खानदान का जादू है। नूर की आंखों में आंसू आ गए। लेकिन फारन ने मेरी माँ को क्यों नुकसान पहुंचाया? क्योंकि वो रोशनी से डरता है नूर। उसके दिल में वो शोला कभी बुझ नहीं सका, मगर अब जलता नहीं, सिर्फ जलाता है। वो चाहता है कि तुम भी अपनी रोशनी से डरो, जैसे वो खुद डरता है। नूर ने मुट्ठी भींची। मैं नहीं डरूंगी, मुझे अपनी हंसी वापस लेनी है, चाहे मुझे अंधेरों में उतरना पड़े। रूह सब्ज ने मुस्कुराकर कहा, तब तैयार हो जाओ, ख्वाबों का दरिया तुम्हें तुम्हारे अंदर ले जाएगा। जो कुछ तुम देखोगी वो तुम्हारे दिल का सच होगा। वहाँ ना मैं होंगी ना फारन, सिर्फ तुम और तुम्हारी रोशनी। नूर ने गहरा सांस लिया। वो दरिया में उतरी। पानी ठंडा नहीं था, बल्कि नर्म और गर्म था, जैसे किसी ने उसके इर्द गिर्द यादों का कंबल लपेट दिया हो। जैसे ही वो पानी में डूबी, मंजर बदलने लगे। अब वो एक नन्ही बच्ची थी, महल के बाग में अपनी माँ के साथ। माँ हंस रही थी और नूर फूलों को पकड़ने की कोशिश कर रही थी। अम्मी, आप क्यों हंसती हैं जब मैं गिरती हूँ? नूर ने बचपन में पूछा था। माँ ने कहा था, क्योंकि हंसी से ही हम मजबूत होते हैं नूर। अगर दिल हंसना छोड़ दे तो रोशनी भी थक जाती है। नूर के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। यही तो मैं भूल गई थी। फिर मंजर बदला। आसमान स्याह था और फारन के जादू का साया महल पर छाया हुआ। नूर ने देखा कि वो खुद खौफजदा है, भाग रही है। रूह सब्ज की आवाज कहीं दूर से गूंजी, इसी लम्हे तुम्हारी रोशनी तुमसे छुपी नूर, क्योंकि तुमने डर को इजाजत दी कि वो तुम्हारे अंदर आ जाए। नूर ने आंखें बंद की, दिल पर हाथ रखा और आहिस्ता से कहा, मैं डर से नहीं, रोशनी से बनी हूँ। इसी लम्हे दरिया के पानी ने चमकना शुरू किया। नूर के इर्द गिर्द बूंदे रोशनी बन गईं। उसने अपनी माँ का लम्स महसूस किया, जैसे कोई नरमी से कह रहा हो, अब तुम समझ गई हो बेटी, तुम्हारी हंसी कभी गई ही नहीं थी, वो तुम्हारे अंदर छुपी थी, तुम्हारे यकीन के पीछे। पानी थमा, मंजर धुंधला हुआ और नूर वापस दरिया के किनारे खड़ी थी। रूह सब्ज मुस्कुरा रही थी। तुम कामयाब हो गई नूर, अब तुम्हारी हंसी सिर्फ मुस्कुराहट नहीं, रोशनी का हथियार है। मगर याद रखो, फारन अभी जिंदा है, वो तुम्हारा इंतजार कर रहा है। नूर ने आसमान की तरफ देखा। बादल हट रहे थे, चांद साफ दिख रहा था। मैं आऊंगी फारन, मगर इस बार रोशनी तुम्हारे अंधेरे को निगल लेगी। रूह सब्ज ने नूर के कंधे पर हाथ रखा। जाओ शहजादी, तुम्हारा रास्ता अब तुम्हारी रोशनी खुद दिखाएगी। ख्वाबों का दरिया तुम्हारे साथ है। नूर ने सर झुकाया और दरिया के किनारे से वापस जंगल की राह ली। उसके कदमों से हल्की चमक निकल रही थी। वो अब पहले वाली शहजादी नहीं रही थी, वो रोशनी की वारिस थी, अपनी हंसी की मुहाफिज। दूर पहाड़ों के पीछे फारन ने अपनी आंखें बंद की। तो वो लौट रही है, उसने मध्यम हंसी के साथ कहा। चलो देखते हैं रोशनी अंधेरे के कितना करीब जा सकती है बगैर बुझे। और यूं ख्वाबों के दरिया से जन्म लेने वाली रोशनी अब अंधेरों की वादी की तरफ बढ़ने लगी। सुबह का वक्त था, मगर सूरज अभी तक बादलों के पीछे छुपा हुआ था। शहजादी नूर ख्वाबों के दरिया से निकलकर जंगल के बीच खड़ी थी। उसके इर्द गिर्द खामोशी थी, मगर हवा में एक अजीब सी ताकत महसूस हो रही थी। अब उसकी आंखों में वही चमक थी जो कभी नूराबाद के आसमान में सूरज से झलकती थी। नूर ने अपनी मुट्ठी बंद की और एक हल्की सी रोशनी उसकी हथेली से निकली। वो मुस्कुराई। बरसों बाद पहली बार उसकी हंसी हल्की सी गूंजी, मगर वो हंसी अब पहले जैसी नरम नहीं थी, उसमें ताकत थी। मेरी हंसी लौट आई है, वो आहिस्ता से बोली। अब मेरा वतन भी वापस आएगा।
उसने दरख्तों की तरफ देखा। हवा ने पत्तों को हिलाया जैसे खुशी मना रही हों। रूहे सब्ज की आवाज कहीं दूर से सुनाई दी। याद रखना नूर, रोशनी अंधेरे को मारते वक्त नहीं, बदलते वक्त जीतती है। उसे नफरत से नहीं, हमदर्दी से मुकाबला करना। नूर ने सर हिलाया। मैं अंधेरे को खत्म नहीं, जगाना चाहती हूँ। वो सफर पर निकली। जंगल से बाहर निकलने पर सामने पहाड़ों की कतार थी। उन पहाड़ों के पीछे ही फारिन का कला था, सियाह बुर्ज जो बादलों के बीच छुपा रहता था। लोग कहते थे कि वहां पहुंचने वाला कभी वापस नहीं आता, लेकिन नूर के कदम मजबूत थे क्योंकि अब उसका दिल खौफ से खाली था। रास्ता लंबा और खतरनाक था। कभी जमीन कांपती, कभी दरख्त खुद रास्ता बदल देते, मगर हर बार नूर की हंसी से हवा में चमक फैल जाती और रास्ता साफ हो जाता। जब वो पहाड़ की चोटी पर पहुंची तो सामने सियाह कला दिखाई दिया। उसके मीनार बादलों को चीर रहे थे और उसके गिर्द बिजली गिर रही थी। नूर ने गहरा सांस लिया। यही है वो जगह जहां मेरी रोशनी कैद थी। अब वक्त है कि उसे आजाद किया जाए। वो किले के दरवाजे तक पहुंची। दरवाजा खुद ही खुल गया, जैसे किला जानता हो कि उसकी वारिस लौट आई है। अंदर अंधेरा था, मगर नूर के कदमों से रोशनी निकल रही थी। किले के हॉल में एक तख्त था जिस पर फारिन बैठा हुआ था। उसकी आंखें सुर्ख चमक रही थीं और उसके इर्द गिर्द स्याह धुआं घूम रहा था। तो आखिर तुम आ ही गईं, रोशनी की बेटी, फारिन की आवाज गूंजी। नूर ने मजबूत लहजे में कहा, मैं अपनी रोशनी वापस लेने आई हूँ फारिन, वो जो तुमने चुराई थी। फारिन हंसा। चुराई? मैंने कुछ नहीं चुराया नूर, तुमने खुद ही अपनी रोशनी मुझे दे दी, उस दिन जब तुमने खौफ को अपने दिल में जगा दी थी। तुम भूल गई, मैं अंधेरा नहीं, तुम्हारे दिल का साया हूँ। नूर एक कदम आगे बढ़ी। अगर तुम मेरा साया हो तो तुम्हें मुझसे डरना नहीं चाहिए, क्योंकि अब मैं रोशनी से नहीं, खुद से जीती हूँ। फारिन के चेहरे पर लम्हे भर के लिए हैरत उभरी। तुम बदल गई हो। हाँ, मैं बदल गई हूँ, नूर ने कहा। अब मैं वो बच्ची नहीं जो डर कर हंसी खो दे। मैं वो औरत हूँ जो अपने आंसू से भी रोशनी निकाल सकती है। फारिन ने हाथ उठाया और किले के अंदर से अंधेरा लहराने लगा। दीवारों से साई निकले, फर्श से धुआं उठा और आसमान पर काली बिजली गिरी। देखते हैं तुम्हारी रोशनी इस अंधेरे को रोक सकती है या नहीं। नूर ने आंखें बंद की। दिल में ख्वाबों के दरिया की आवाज गूंजी। रोशनी नफरत से नहीं जीतती। उसने हल्का सा सांस लिया और मुस्कुराई। इसकी मुस्कुराहट से एक नर्म सुनहरी रोशनी निकली। वो रोशनी धुएं से टकराई और धुआं पिघलने लगा। फारिन ने चीख कर कहा, ये क्या कर रही हो, ये मुमकिन नहीं। नूर ने कहा, मैं तुमसे लड़ नहीं रही फारिन, मैं तुम्हें तुम्हारी पहली रोशनी दिखा रही हूँ जो तुमने खुद छुपाई थी। इसने हाथ आगे बढ़ाया। याद करो, तुम भी कभी रोशनी के मुहाफिज थे। तुमने अंधेरों से दोस्ती नहीं की थी, तुमने सिर्फ उनसे डरना छोड़ दिया था। फारिन की आंखों में लर्जिश आई। उसके इर्द गिर्द का धुआं हल्का होने लगा। मैं कभी डरता नहीं था, नूर ने नरमी से कहा। नहीं, तुम डरते नहीं थे, तुम तन्हा हो गए थे। अंधेरा तन्हाई से पैदा होता है फारिन। किले के सुतूनों से रोशनी फैलने लगी। फारिन के हाथ कांपने लगे। रुक जाओ, ये रोशनी जल रही है। नहीं, ये तुम्हें जला नहीं रही, तुम्हें जगा रही है। फारिन के चेहरे से धुआं उतरने लगा। उसके बाल सफेद हो गए और उसके चेहरे पर थकन की लकीर जाहिर हुई। वो जमीन पर गिर पड़ा। मैंने सारी उम्र अंधेरों को काबू करने की कोशिश की, मगर रोशनी तो मेरे अंदर थी। नूर ने उसके करीब जाकर कहा, अब तुम्हें आराम करना चाहिए। फारिन ने कमजोर आवाज में कहा, और तुम्हें हुक्मरानी करनी चाहिए। रोशनी तुम्हारी है नूर, उसे कभी डर के हवाले मत करना।
اس کی آنکھیں بند ہوئیں مگر موت نہیں، سکون کے ساتھ۔ وہ دھوئیں میں تحلیل ہو گیا، جیسے کسی پرانی غلطی کو معافی مل گئی ہو۔ نور نے اوپر دیکھا، قلعے کی چھت پھٹ گئی تھی اور سورج کی کرن اندر آئی۔ برسوں بعد وہ کرن نور آباد پر گری۔ محل کے برج چمکنے لگے، درختوں نے سانس لی، پھولوں نے سر اٹھایا اور پرندے پھر سے گانے لگے۔ نور قلعے کے دروازے پر کھڑی تھی، اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی اور وہ مسکراہٹ ساری سلطنت میں پھیل گئی۔ اگلے دن نور آباد کے لوگ محل کے سامنے جمع ہوئے۔ بادشاہ فریاد کی آنکھوں میں آنسو تھے مگر وہ خوشی کے تھے۔ میری بیٹی لوٹ آئی ہے، روشنی کے ساتھ۔ نور نے اپنے باپ کے قدموں کو چھوا۔ میں نے سیکھا ہے ابا، روشنی چھن نہیں سکتی جب تک ہم خود اسے چھپائے نہیں۔ سلطنت کے لوگوں نے خوشی کے نعرے لگائے، آسمان پر قوس قزح بن گئی اور پھولوں نے بارش کی صورت میں جھومنا شروع کر دیا۔ نور کو اب صرف شہزادی نہیں، روشنی کی ملکہ کہا جانے لگا۔ اس نے وعدہ کیا کہ اب نور آباد میں اندھیرا کبھی حکومت نہیں کرے گا، اور جب رات ہوتی تو محل کی بالکنی سے نور کی ہنسی سنائی دیتی، وہی ہنسی جو کبھی پورے آسمان کو جگا دیتی تھی۔ لوگ کہتے تھے کہ جب وہ ہنستی ہے تو خوابوں کے دریا کے پانی میں لہریں اٹھتی ہیں، جیسے خود روح سبز مسکرا رہی ہو۔ اس رات نور نے آسمان کی طرف دیکھا، ستارے چمک رہے تھے اور فارن کا نام آہستہ سے ہوا میں بولا، تم اندھیرا نہیں تھے، تم صرف تھکے ہوئے تھے، میں تمہیں یاد رکھوں گی ایک سبق کے طور پر۔ اور پھر وہ ہنس دی، وہی نرم سنہری ہنسی جو صدیوں تک نور آباد کی فضا میں گونجتی رہی۔